आप ये क्या कर रहे हो? नेबुलाइज कर रहे हो? क्या हुआ है आपको? मुझे खांसी आई है। खांसी आई है आपको? हाँ। इससे क्या होगा? इसलिए मेरी खांसी ठीक हो जाएगी। बिल्कुल ठीक हो जाएगी। वाह, गुड गर्ल। आपको अच्छा लगता है ये? हाँ, लगता है। अच्छा लगता है। आप ये कब तक ऐसे रखोगे? ये खराब हो जाएगी। हम्म, ये खराब हो जाएगी, इसलिए भी इसको लेते जाओ। ओके। ये डाला है इसमें? क्या है ये, दिखाओ। ये है लेवोलिन। देखो खांसी आ रही है आपको, इससे ठीक हो जाएगी।